हाय गाइस, मैं विवेक कुमार सिंह। आज हम इथरनेट केबल को कैसे पंच करते हैं, ये केबल को पंच करना सीखेंगे। और RJ45 कनेक्टर को कैसे केबल में पंच करते हैं, इंसर्ट करते हैं। इसके लिए हमें क्या क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है। सबसे पहले एक केबल, इथरनेट केबल, UTP केबल है ये D-Link का। तो इस केबल को हम कैसे पंच करके और लैपटॉप या डेस्कटॉप में चलाएँगे या स्विच में यूज करेंगे। तो इसके लिए हमें एक केबल चाहिए, एक क्रिम्पिंग टूल चाहिए। इस टाइप के टूल की मदद से हम पंच करते हैं। और ये RJ45 कनेक्टर है, ये कनेक्टर है, आप लोगों को दिख रहा होगा। इस साइड लॉक है। और RJ45 कनेक्टर को हम कैसे पंच करते हैं, ये हम आप लोगों के सामने लाइव पंच करेंगे और लाइव चेक करके चला के भी दिखाएंगे आपको। तो सबसे पहले हम केबल को हल्का कट करते हैं। केबल को हल्का कट किया। इसमें 4 पेयर होता है, 4 पेयर होते हैं। चार पेयर होते हैं जिसमें ब्राउन वाइट, ग्रीन वाइट और ब्लू वाइट और ऑरेंज वाइट, 4 तरह के पेयर होते हैं। ब्राउन वाइट, ग्रीन वाइट, ब्राउन और ब्लू वाइट, ऑरेंज वाइट। फिर इसकी कलर कोडिंग होते हैं। यदि गलत कलर कोड हम करते हैं, कोडिंग करके पंच करते हैं, तो इंटरनेट नहीं चलेगा, हमारा नेटवर्क चलेगा ही नहीं। तो चलिए हम दिखाते हैं लाइव आपको पंच करके। लाइव पंच करके बताऊंगा और चेक करके भी। बना भाई, बना चल रहा है ना। सारा सामान आगे है ना, कोई दिक्कत नहीं है। बोल रहे हो ना बराबर। माइक में मत बोलो, होल्ड कर दिया करो ना, जैसे बंद करा करो तो होल्ड कर दिया करो उसी का। इसको हम हल्का सा स्ट्रेट करेंगे केबल को। केबल को स्ट्रेट करते रहेंगे सीधा प्रॉपर से। जब पंच हमारा केबल सही से होगा, सही से फिट होगा कनेक्टर में। देखो कुछ आगे जाने का रास्ता है। सिस्टम में लगा के चेक करना, इस बार में लगाया चेक करना। तो देखिए दोस्त, इसकी कलर कोड मैं बता रहा हूँ। कलर कोड है इसकी ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, ब्राउन वाइट ब्राउन। इसकी परफेक्ट कलर कोड यही है और ये हमें पता होना चाहिए। ये सबसे पहले बेसिक काम है, बेसिक चीज़ हमें बिल्कुल इस फील्ड में पता होना चाहिए यदि आप नेटवर्किंग फील्ड में काम कर रहे हैं तो। और इसके बाद हम इसके सारे से कट करेंगे पंचिंग टूल के मदद से। और कनेक्टर लेंगे, RJ45 कनेक्टर इसको बोलते हैं। लॉक को नीचे की तरफ रखेंगे और इसमें प्रेस करके होल्ड करेंगे। होल्ड करने के बाद पंच कर देंगे। कट के आवाज़ आएगा, 2 से 3 बार करना है हमें। ये हो गया पंच, एक साइड पंच हो गया है। दूसरी साइड भी मैं आपको पंच करके दिखा देता हूँ लाइव में ही।
इस साइड भी वही प्रोसेस है, सेम प्रोसेस। एक्सटेंडर केबल इसको बोलते हैं। पैच केबल एक्सटेंडर कलर कोड। इसमें भी वही सेम प्रोसेस है। इसको भी हम स्ट्रेट करेंगे केबल को। स्ट्रेट करेंगे। स्ट्रेट करने के बाद हम हल्का कट करेंगे। कलर कोड वही होगा, ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, ब्राउन वाइट ब्राउन। इसके बाद लॉक को नीचे की तरफ रखेंगे, इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद इसमें डालेंगे। डालने के बाद ये लॉक ऊपर करेंगे, ऊपर की तरफ, और इसके बाद पंच टूल में इंसर्ट करेंगे। लॉक को ऊपर रखना है जब भी इंसर्ट करना है तो पंच टूल में, और इसको 2 से 3 बार प्रेस कर देंगे। प्रेस कर दिए। देखिए केबल बहुत सही से प्रोफेशनल रूप से हुआ है पंच। इसको हम कहीं भी बड़े बड़े नेटवर्क में यूज कर सकते हैं। कोई भी ऑफिस या कहीं भी नेटवर्किंग फील्ड में, या आप NVR में, या कैमरा आप नेटवर्क पे चलाना चाहते हैं तो इसको हम चेक करके दिखाते हैं आपको लैपटॉप में। ये हमारा लैपटॉप का लाइन पोर्ट है, जो कि मैं इसमें इंसर्ट कर देता हूँ। देखिए इसको इंसर्ट कर दिया, और दूसरी पोर्ट में अपना नेटवर्क में पोर्ट लगाता हूँ। नेटवर्क में लगाने के बाद यहाँ लाइट जलेगी यदि सही पंच हुआ होगा तो चलिए देखते हैं करके। देखिए लाइट जल गई है, लाइट ब्लिंक हो रही है, दिख रहा होगा आप लोगों को। तो हमारा केबल, इसका मतलब है कि परफेक्ट है। तो इसी तरह हम कोई भी नेटवर्किंग केबल बनाते हैं, इथरनेट केबल। और ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। आप लोग लाइक कीजिएगा तो मैं आगे भी वीडियो बनाता रहूँगा। इसी तरह से टेक्निकल वीडियो मैं बनाऊँगा। थैंक यू सो मच दोस्त।